ये कैसी शादी हो रही है? ना दुल्हन की तरफ से कोई आया है, ना निकाह खुआए हैं, ना छुआरे हैं। शादी करवा रहे हैं या फ्रॉड है ये? ए लड़की, आज जबान संभाल के बात करो। आज जबान के आगे खंडक है, जो मुंह में आता है बोलती चली जाती हो। अरे लड़की के घर वालों की नुमाइंदगी मैं कर रहा हूँ और सुल्तान के घर वालों की नुमाइंदगी मैं कर रहा हूँ, और इसलिए कोई नहीं आया क्योंकि शादी ऑनलाइन हो रही है। ऑनलाइन? लेकिन लड़का लड़की तो यहाँ पर है, ऑनलाइन किस बात की? काजी साहब ऑनलाइन है ना? अरे जल्दी करे ना, देर हो रही है, मुहूर्त निकला जा रहा है। करते करते। आप फिरोज, अब बेटा तस्वीरें खींच गई है? हाँ खींच गई। हाँ मुझे व्हाट्सएप कर दो जल्दी। हाँ मैं कर दूंगा यार। अरे अभी कर दो भाई, हाथ के हाथ। अरे कर दूंगा थोड़ी देर। अरे जो मैं